हेलो दोस्तों, वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। दोस्तों ये है एसपी का जायंट फॉगिंग मशीन या फॉगिंग मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है, स्टार्ट नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एसपी जायंट फॉगर। अगर आपके पास भी ये एसपी का जायंट फॉगर मशीन है और स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना चाहिए। मैं इस वीडियो में बहुत कुछ बताने वाला हूँ आपको। आप अपने मशीन को घर पे ही रिपेयरिंग कर पाएंगे। रिपेयरिंग करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम फ्यूल टैंक पे फ्यूल चेक करेंगे। स्टार्ट करने से पहले या रिपेयरिंग करने से पहले चेक करना पड़ता है। फ्यूल टैंक पे फ्यूल भरा हुआ होना चाहिए और ये जो फ्यूल टैंक है इसमें फ्यूल भरा हुआ है। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल भरा हुआ है। फ्यूल टैंक का कैप आप जब भी टाइट करें फुल टाइट करें, लूज नहीं होना चाहिए। चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। सेल्फ को प्रेस करके हम मशीन को स्टार्ट करेंगे। यह फॉगिंग मशीन में स्टार्टिंग का मोमेंट बिल्कुल भी नहीं है और मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। दोस्तों आपके फॉगिंग मशीन का बैटरी चार्ज होना चाहिए। इस मशीन का बैटरी फुल चार्ज है। स्पार्क प्लग कैप को हम बाहर निकालेंगे और प्लग को खोलेंगे। स्पार्क प्लग को खोलकर हम बाहर निकालेंगे प्लग रेंच की मदद से। ये देखिए यह है स्पार्क प्लग का प्लग रेंच। प्लग रेंच लेकर आप स्पार्क प्लग को खोलिए और स्पार्क प्लग खोलने के बाद आपको करंट चेक करना है। स्पार्क प्लग में करंट आना चाहिए। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ स्पार्क प्लग। तो ये देखिए दोस्तों, ये है इस मशीन का स्पार्क प्लग। बॉस कंपनी का यह स्पार्क प्लग है। ये जो स्पार्क प्लग है बॉस कंपनी का बहुत ही ज़्यादा बेटर होता है। स्पार्क प्लग में जो गैप है उसे आप ध्यान से देखिए, इतना गैप होना चाहिए स्पार्क प्लग में। और अगर गैप सही नहीं है तो पुराना वाला 5 का सिक्का डालकर आप गैप को सही कर लीजिए। स्पार्क प्लग को प्लग कैप में लगाएंगे हम टाइट करके। स्पार्क प्लग प्लग कैप में टाइट होना चाहिए, लूज नहीं होना चाहिए। अब हम करंट चेक करेंगे। सेल्फ को प्रेस करके हम करंट चेक करेंगे। स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है, यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा। दोस्तों जैसा कि आपने देखा स्पार्क प्लग में करंट बहुत ही ज़बरदस्त है। स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है। स्पार्क प्लग बिल्कुल सही लग रहा है। आप अपने मशीन का स्पार्क प्लग में करंट चेक कर लीजिए। स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है तो आप एक न्यू स्पार्क प्लग लगा कर देखिए। स्पार्क प्लग का गैप सही होना चाहिए। पुराना वाला 5 का सिक्का जितना मोटा रहता है उतना गैप स्पार्क प्लग में होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप गैप को सही कर लीजिए। गैप बिल्कुल सही होना चाहिए। स्पार्क प्लग का कैप हम जब भी लगाएंगे स्पार्क प्लग का कैप टाइट होना चाहिए। अंदर करके आपको अच्छे से लगाना है। स्पार्क प्लग का कैप अगर लूज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। स्पार्क प्लग का कैप देख लीजिएगा टाइट होना चाहिए। हमारे पास 12-13 का डाल रेंज है, ये 13 नंबर है। देखिए यहाँ पर एक नट लगा हुआ है, इस नट को हम खोलेंगे। 13 नंबर का रेंज लेकर हम इस नट को खोलेंगे। नट खोलने में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप नोज़ल को इस तरह से पकड़ लीजिए 12 नंबर का रेंज लेकर। ये देखिए 12 नंबर का रेंज है। 12 नंबर का रेंज लेकर आप इस तरह नोज़ल को पकड़िए और नट को खोलिए। नट खुल जाएगा। बहुत ही आसान है नट को खोलना और नोज़ल को खोलना। 12 नंबर का रेंज मैंने नोज़ल में लगा दिया है। अब मैं नट को खोलूँगा। 13 नंबर का डाल रेंच लेकर आप नट को खोल लीजिए। देखिए नट लूज हो चुका है। अब मैं 13 नंबर का रेंच से नट को खोलूंगा। कार्बोरेटर में फ्यूल सप्लाई दे रहा है या नहीं दे रहा है, इसे चेक करने के लिए हम नोज़ल को चेक करेंगे। नोज़ल को खोलकर हम बाहर निकालेंगे और चेक करेंगे फ्यूल कार्बोरेटर में जा रहा है या नहीं जा रहा है। दोस्तों ये है फ्यूल पाइप। फ्यूल पाइप को आप ध्यान से देखिएगा। फ्यूल पाइप में फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा है, इसे हम चेक करेंगे सेल्फ को प्रेस करके। फ्यूल पाइप में पेट्रोल प्रेशर में आना चाहिए। देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। दोस्तों इस तरह से पेट्रोल प्रेशर में आना चाहिए फ्यूल पाइप से। सेल्फ को प्रेस करने से पेट्रोल प्रेशर में आना चाहिए फ्यूल पाइप से।
और अगर पेट्रोल प्रेशर में नहीं आ रहा है तो आपको चेक करना चाहिए फ्यूल फिल्टर और क्लीन करना चाहिए। किस तरह से चेक करना है, कैसे क्लीन करना है, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। मैं इस वीडियो में आपको बहुत कुछ बताने वाला हूं। 12 नंबर रेंज से मैंने नोज़ल को खोल लिया है। अब मैं देखूंगा नोज़ल में होल है या नहीं। नोज़ल में एक छोटा सा हॉल होता है, छेद होता है, वो होना चाहिए। छोटा सा हॉल होता है लेकिन हॉल जो है वो बंद है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यह नोज़ल के अंदर में एक छोटा हॉल होता है, बहुत ही छोटा, बट ये हॉल जो है वो बंद हो गया है। देख सकते हैं यहाँ पर मिट्टी लगा हुआ है, डस्ट लगा हुआ है। डस्ट को हम क्लीन करेंगे, यह नोज़ल को हम पेट्रोल से वॉश करेंगे। इसके बाद देखेंगे इसमें हॉल है या नहीं, और अगर नहीं रहेगा तो मैं इसे क्लीन करूँगा। अगर नोज़ल में हॉल नहीं रहेगा तो पेट्रोल सप्लाई नहीं देगा कार्बोरेटर में, और जब पेट्रोल सप्लाई नहीं देगा कार्बोरेटर में तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा। नोज़ल में दोस्तों कहीं पर भी डस्ट लगा हुआ नहीं होना चाहिए। डस्ट लगा हुआ, मिट्टी लगा हुआ, गंदगी लगा हुआ नहीं होना चाहिए। यहाँ पर एक छोटा सा हॉल होता है, यह हॉल जो है वो बंद हो गया है। पेट्रोल डालने से पेट्रोल नहीं आ रहा है। मैं हॉल को क्लीन करूँगा दोस्तों। देखिए हॉल क्लीन करना कितना आसान है। आपको इस तरह से एक पतला वायरिंग तार आपके पास होना चाहिए। एक पतला सा यहाँ पर वायर लेना है, वायर से क्लीन करना है आपको। यह जो वायर है ये बिल्कुल पतला होना चाहिए। वायर जो है दोस्तों वो बिल्कुल पतला होना चाहिए। अगर मोटा रहेगा तो नोज़ल ख़राब हो जाएगा, नोज़ल का जो हॉल है वो बड़ा हो जाएगा। नोज़ल का हॉल बड़ा होने पर प्रॉब्लम करेगा। इतना पतला आपको नोज़ल में वायर डालना है कि वायर जो है वो इस तरह से थोड़ा बाहर निकल जाए और जो हॉल है वो साफ़ हो जाए, हॉल क्लीन हो जाए। नोज़ल को क्लीन करने के लिए आप पतला वायर का इस्तेमाल करें। अगर आप मोटा वायर का इस्तेमाल करेंगे तो हॉल जो है वो बड़ा हो जाएगा, और हॉल बड़ा हो जाएगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा, मशीन बार बार ओवरफ्लो हो जाएगा। इसलिए आपको ध्यान से देखकर इसे साफ़ करना है। नोज़ल का जो हॉल है दोस्तों वो क्लीन हो गया है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए एक छोटा सा हॉल आपको दिख रहा है नोज़ल में। इतना छोटा सा हॉल होना चाहिए। अगर ये हॉल बड़ा रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा, मशीन बार बार ओवरफ्लो हो जाएगा और स्टार्ट नहीं होगा। अगर हॉल बड़ा हो गया है तो हॉल को आप छोटा कीजिए, और अगर छोटा करने से नहीं हो रहा है तो आप नोज़ल को चेंज कीजिए, एक नया नोज़ल लगाइए। देखिए नोज़ल में इस तरह से पेट्रोल प्रेशर में आना चाहिए। ये देखिए नोज़ल को ध्यान से देखिए, पेट्रोल प्रेशर में इस तरह से आना चाहिए। यह नोज़ल बिल्कुल क्लीन हो गया है, और ये जो नोज़ल है यह बिल्कुल सही है। इसका जो हॉल है वो बिल्कुल सही है। हॉल बड़ा नहीं है, बिल्कुल सही है। हॉल छोटा है इसका। दोस्तों आप इस मशीन का स्पेयर पार्ट्स खरीदना चाहते हैं घर बैठे ही, तो अभी कॉल कीजिए। मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा स्पेयर पार्ट्स कुरियर द्वारा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप चाहें तो मुझे कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा स्पेयर पार्ट्स। अभी कॉल कीजिए और ऑर्डर कीजिए स्पेयर पार्ट्स। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो फ्यूल पाइप है दोस्तों, यह फ्यूल पाइप से फ्यूल प्रेशर में नहीं आ रहा है तो आपको क्लीन करना चाहिए फ्यूल फिल्टर। देखिए मैं आपको फ्यूल फिल्टर दिखा देता हूँ। मैं फ्यूल फिल्टर खोल रहा हूँ, खोल कर दिखाता हूँ। ये देखिए ये है फ्यूल फिल्टर। फ्यूल फिल्टर लगा हुआ है दोस्तों। मैं आपको फ्यूल फिल्टर खोल कर दिखाता हूँ। फ्यूल फिल्टर में डस्ट लगा हुआ रहेगा, मिट्टी लगा हुआ रहेगा, तो फ्यूल फिल्टर जाम हो जाएगा, फ्यूल फिल्टर ब्लॉक हो जाएगा। यह है फ्यूल फिल्टर। फ्यूल फिल्टर को हम खोलकर बाहर निकालेंगे और क्लीन करेंगे। 12 नंबर का रेंच लेकर आप फिल्टर को खोल लीजिए। फिल्टर को खोलकर बाहर निकालिए। फिल्टर में मिट्टी रहेगा, डस्ट रहेगा, फ्यूल फिल्टर ब्लॉक रहेगा तो पेट्रोल सप्लाई नहीं देगा, और जब पेट्रोल सप्लाई नहीं देगा तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा, या पेट्रोल कम सप्लाई देगा तब भी मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। मशीन स्टार्ट होगा, स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा। आप अपने मशीन का चेक कर लीजिए, स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आप फ्यूल फिल्टर को क्लीन कीजिए। फ्यूल फिल्टर बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, और ये जो पाइप है, फ्यूल का जो पाइप है वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। फ्यूल पाइप को भी आप इस तरह से चेक कर लीजिए, बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, ब्लॉक नहीं होना चाहिए। आप इस तरह से क्लीन कर लीजिए, बिल्कुल क्लीन होना चाहिए फ्यूल पाइप। फ्यूल टैंक भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा। पेट्रोल का जो टंकी है उसे भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा, फटा हुआ नहीं होना चाहिए। फ्यूल टैंक कहीं से लीकेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा, मशीन स्टार्ट नहीं होगा या स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा। पेट्रोल टैंक को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, कहीं पर भी फटा हुआ, कटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज नहीं होना चाहिए।
फ्यूल टैंक का जो कैप है उसे भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, बिल्कुल टाइट होना चाहिए। फ्यूल टैंक का जो कैप है वो टाइट होना चाहिए, अगर लूज़ रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। मैंने फ्यूल फिल्टर को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है, बिल्कुल क्लीन हो गया है फ्यूल फिल्टर। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं फ्यूल फिल्टर को लगा रहा हूँ। फ्यूल फिल्टर को फुल टाइट करना है 12 नंबर रेंज लेकर। 12 नंबर रेंज की मदद से हम फ्यूल फिल्टर को फुल टाइट करेंगे और उसके बाद फिट करेंगे। दोस्तों हमारे किसान मशीन यूट्यूब चैनल बेस्ट किसान मशीन में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं मशीन और वीडियो के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ही ज़रूरी है। ये फ्यूल पाइप को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, फटा हुआ कटा हुआ है तो आप उसे चेंज कीजिए और एक नया फ्यूल पाइप लगाइए। फ्यूल पाइप क्लीन होना चाहिए और चेक कर लीजिएगा, फटा हुआ नहीं होना चाहिए। फटा हुआ है तो आप उसे चेंज कीजिए, एक नया फ्यूल पाइप लगाइए। दोस्तों अगर आपके पास लकड़ी काटने वाला मशीन है चैन सॉ, लकड़ी काटने वाला चैन सॉ मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है, मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है या स्टार्ट होकर बंद हो जाता है, स्टार्ट करते ही रेस हो जाता है। चैन सॉ मशीन लकड़ी नहीं काट पा रहा है, लकड़ी पे सटाते ही चैन रुक जाता है। चैन सॉ मशीन रिपेयरिंग का हमने बहुत सारा वीडियो बनाया है, अपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया है। आप उस वीडियो को देखिए और अपने घर पे ही रिपेयरिंग कीजिए। लकड़ी काटने वाला मशीन चैन सॉ रिपेयरिंग करना बहुत ही आसान है, वीडियो देखिए और रिपेयरिंग कीजिए। नोज़ल और नट फुल टाइट होना चाहिए, फुल टाइट कर दीजिएगा। फ्यूल पाइप को आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, फ्यूल पाइप में फ्यूल प्रेशर में आना चाहिए। फ्यूल पाइप को ध्यान से देखिए, स्विच को ऑन करके ऊपर कीजिए और सेल्फ प्रेस करके देखिए। पेट्रोल प्रेशर में ऊपर जाना चाहिए और आते वक्त स्लो आना चाहिए पेट्रोल। इस तरह से देखिए स्लो आ रहा है पेट्रोल। देखिए सेल्फ प्रेस करने पर ऊपर प्रेशर से जाता है और जब भी नीचे आता है पेट्रोल स्लो स्लो नीचे आता है। स्टार्ट नहीं हो रहा है। फ्यूल पाइप एंड फ्यूल फिल्टर एंड नोज़ल सभी को मैंने क्लीन कर लिया है, बट फिर भी मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। बैटरी फुल चार्ज है और एयर कंप्रेसर भी बिल्कुल सही वर्क कर रहा है, एयर सही आ रहा है, एयर प्रेशर में आ रहा है और फ्यूल भी प्रेशर में आ रहा है। बट यह फॉगिंग मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो हम चेक करेंगे। आप अपने मशीन का बैटरी देख लीजिए, बैटरी फुल चार्ज होना चाहिए और एयर कंप्रेसर बिल्कुल सही होना चाहिए। कार्बोरेटर बॉडी मेन में देखिए डस्ट है अंदर में, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखिए अंदर में मिट्टी आपको दिख रहा है, ये देखिए मिट्टी घुसा हुआ है। इस तरह से मिट्टी अगर घुसा हुआ रहेगा तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा, पेट्रोल सप्लाई नहीं देगा। ये मिट्टी को हम बाहर निकालेंगे। कार्बोरेटर बॉडी को हम अच्छी तरह से क्लीन करेंगे। कार्बोरेटर का जो बॉडी है वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। दोस्तों हमें फिर से नट और नोज़ल को खोलना होगा। नोज़ल को खोलकर हम बाहर निकालेंगे और कार्बोरेटर बॉडी मेन को हम अच्छी तरह से क्लीन करेंगे। कार्बोरेटर का जो बॉडी है इसे हम खोलकर बाहर निकालेंगे और अच्छी तरह से क्लीन करेंगे। मिट्टी को साफ़ करेंगे और पेट्रोल से वॉश करेंगे। कार्बोरेटर मेन बॉडी को हम अच्छी तरह से क्लीन करेंगे, पेट्रोल से वॉश करेंगे। बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, डस्ट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी डस्ट नहीं होना चाहिए। कार्बोरेटर बॉडी मैन को खोलने के लिए आपके पास रेंज होना चाहिए, मशीन के साथ में मिलता है, आपको भी मिला होगा। ये देखिए डस्ट बहुत सारा घुसा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखिए अंदर में देख सकते हैं, ऐसा लगता है जैसे कीड़ा ने यहाँ पर घर बना लिया है। ये देखिए अंदर में लग रहा है जैसे कीड़ा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ स्क्रू ड्राइवर की मदद से, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। ये देखिए अंदर में देखिए 4-5 कीड़ा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए अंदर में 4-5 कीड़ा है। कीड़ा को मैंने बाहर फेंक दिया है, अब मैं इसे क्लीन करूँगा। कार्बोरेटर बॉडी मैन को हम अच्छी तरह से क्लीन करेंगे, पेट्रोल से वॉश करेंगे। बिल्कुल भी डस्ट लगा हुआ नहीं होना चाहिए। ये देखिए मिट्टी जम गया है दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मिट्टी जम गया है, तो मिट्टी को क्लीन करेंगे। कहीं पर भी डस्ट लगा हुआ नहीं होना चाहिए। अगर डस्ट लगा हुआ रहेगा तो नोज़ल जाम हो जाएगा और नोज़ल जाम नहीं होना चाहिए। अगर नोज़ल जाम हो जाएगा तो पेट्रोल सप्लाई नहीं देगा, कार्बोरेटर में पेट्रोल सप्लाई नहीं देगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा, मशीन स्टार्ट नहीं होगा। क्या आपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है? किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए
और चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह का वीडियो देखने के लिए। किसान मशीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। पेट्रोल बल्ब को भी चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर पेट्रोल बल्ब ख़राब रहेगा, टूटा हुआ रहेगा, डैमेज रहेगा तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा या स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा। ये देखिए, ये है पेट्रोल बल्ब घिस गया है दोस्तों, डैमेज हो गया है। देखिए ये साइड डैमेज हो गया है और इधर सही है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए इधर सही है, बट ये पेट्रोल बल्ब नहीं चलेगा। पेट्रोल बल्ब को मैं चेंज करूँगा। यह मशीन का पेट्रोल बल्ब भी डैमेज है, ख़राब है, मैं इसे चेंज करूँगा। स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको खोलना है। स्क्रू बहुत ही ज़्यादा टाइट है तो आप इसे आराम से खोलिए। पेट्रोल बल्ब कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। पेट्रोल बल्ब आप अपने मशीन का चेक कर लीजिए। ये देखिए, ये जो पेट्रोल बल्ब है वो डैमेज हो गया है, साइड से कट गया है। साइड से कटा हुआ नहीं होना चाहिए। पेट्रोल बल्ब साइड से डैमेज हो गया है तो मैं इसे चेंज करूँगा और एक नया पेट्रोल बल्ब लगाऊँगा। दोस्तों, अगर आपके पास धान काटने वाला मशीन है या घास काटने वाला मशीन है, 2 स्टॉक ब्रश कटर या 4 स्टॉक ब्रश कटर स्टार्ट नहीं हो रहा है, ब्रश कटर स्टार्ट होकर बंद हो जाता है या स्टार्ट करते ही रेस हो जाता है, घास नहीं काट रहा है, गेहूं नहीं काट रहा है, धान नहीं काट रहा है, 2 स्टॉक ब्रश कटर है या 4 स्टॉक ब्रश कटर है, स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो आप अपने घर पे स्टार्ट कर सकते हैं। स्टार्ट करना बहुत ही आसान है। मैंने अपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर बहुत सारा वीडियो डाला है 2 स्टॉक ब्रश कटर रिपेयरिंग, 4 स्टॉक ब्रश कटर रिपेयरिंग। वीडियो को पूरा एंड तक देखकर आप अपने मशीन को घर पे ही रिपेयरिंग कीजिए। रिपेयरिंग करना बहुत ही आसान है। ये देखिए दोस्तों, ये है पेट्रोल बल्ब। मैं न्यू पेट्रोल बल्ब लगा रहा हूँ इस मशीन में। पेट्रोल बल्ब आपको सही से लगाना आना चाहिए। अगर आप पेट्रोल बल्ब को सही से फिट नहीं करेंगे तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। ध्यान से देखिए मैं किस तरह से पेट्रोल बल्ब को फिट कर रहा हूँ। फिट करके मैं आपको दिखाऊँगा। देखिए, वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए यह वीडियो उन सभी लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास मैकेनिक नहीं है। देखिए ज़रा आसपास ना, किसान मशीन यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फ़ायदा हो सकता है। देखिए, पेट्रोल बल्ब अभी सही से फिट नहीं हुआ है। पेट्रोल बल्ब को आप सही से फिट कीजिए। देखिए इस तरह से आपको अच्छे से फिट करना है। हॉल बंद होना चाहिए, हॉल खुला हुआ नहीं होना चाहिए। हॉल के ऊपर में पेट्रोल बल्ब होना चाहिए। पेट्रोल बल्ब लगा रहे हैं और हॉल दिख रहा है तो आप इसे इस तरह से बढ़ाकर फुल टाइट कीजिए। स्क्रू फुल टाइट होना चाहिए। स्क्रू अगर लूज़ रहेगा तो पेट्रोल बल्ब सही से वर्क नहीं करेगा, इसलिए आप स्क्रू को फुल टाइट कर दीजिएगा। पेट्रोल बल्ब चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से फिट है या नहीं। आप इस तरह से चेक कर लीजिए। हॉल बिल्कुल इस तरह से बंद होना चाहिए। देखिए हॉल इस तरह से बंद होना चाहिए पेट्रोल बल्ब से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों। पेट्रोल बल्ब आपको क्लियर दिख रहा है। ये देखिए पेट्रोल बल्ब को ध्यान से देखिए, इस तरह से बंद होना चाहिए। हॉल इस तरह से खुलना चाहिए और बंद होना चाहिए। पेट्रोल बल्ब अगर टेढ़ा भी रहेगा या कटा हुआ रहेगा, फटा हुआ रहेगा, तब भी स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। देखिए बहुत लोग पेट्रोल बल्ब एंड सपोर्टिंग प्लेट को गलत लगाते हैं। पेट्रोल बल्ब एंड सपोर्टिंग अभी गलत लगा हुआ है, आपको पलट कर लगाना है इसे। पेट्रोल बल्ब एंड सपोर्टिंग आप इसे सही से लगाइए, सीधा लगाइए। ये देखिए ये इस तरह से लगेगा। पेट्रोल बल्ब एंड सपोर्टिंग अब बिल्कुल सही है, आपको इसी तरह से लगाना है। नोज़ल को हम फिर से टाइट करेंगे कार्बोरेटर मेन बॉडी में। दोस्तों, हमारे किसान मशीन यूट्यूब चैनल बेस्ट किसान मशीन में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं मशीन और वीडियो के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, आप किस शहर से हमारा वीडियो देख रहे हैं, नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप अभी लिखिए। अगला रिपेयरिंग वीडियो मैं किस मशीन पे बनाऊं, जिस वीडियो पे ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे मैं उसी मशीन का रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। और क्या मैं आपसे थोड़ा पार्टनरशिप कर सकता हूं? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए यह वीडियो उन सभी लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास मैकेनिक नहीं है। देखिए ज़रा आसपास ना, किसान मशीन यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फ़ायदा हो सकता है। फ्यूल पाइप में फ्यूल प्रेशर में आ रहा है या नहीं आ रहा है, एक बार हम फिर से चेक करेंगे। सेल्फ को प्रेस करके हम चेक करेंगे, प्रेशर में पेट्रोल आना चाहिए फ्यूल पाइप से। दोस्तों, जैसा कि आपने देखा पेट्रोल प्रेशर में आ रहा है पेट्रोल पाइप से। दोस्तों, अगर आपका फॉगिंग मशीन 1-2 साल पुराना है तो आपको चेक करना चाहिए साइलेंसर।
साइलेंसर कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा, स्टार्ट नहीं होगा या स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा। आपका फॉगिंग मशीन पुराना है तो आप चेक कर लीजिए, साइलेंसर फटा हुआ हो सकता है। साइलेंसर फटा हुआ रहेगा तो स्टार्ट नहीं होगा या स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा, इसलिए आपको चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। साइलेंसर चेक कर लीजिए। किस तरह से साइलेंसर चेक करना है इस पर हमने वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को देखकर अपने मशीन का चेक कर सकते हैं साइलेंसर फटा हुआ है या नहीं। दोस्तों, क्या आपके पास लकड़ी काटने वाला मशीन है, चैन सॉ? लकड़ी काटने वाला चैन सॉ मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है या स्टार्ट होकर बंद हो जाता है, स्टार्ट करते ही रेस हो जाता है। चैन सॉ मशीन लकड़ी नहीं काट रहा है, लकड़ी पे सटाते ही चैन रुक जाता है। चैन सॉ मशीन स्टार्टिंग प्रॉब्लम पर हमने बहुत सारा वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया है। वीडियो को देखकर आप अपने मशीन को घर पे ही रिपेयरिंग कर सकते हैं। रिपेयरिंग करना बहुत ही आसान है। दोस्तों, जैसा कि अभी आपने देखा, एसपी का जॉइंट फॉगर बिल्कुल सही चल रहा है। अब ये मशीन बिल्कुल सही हो गया है। ये एसपी का जॉइंट फॉगर आपको स्टार्ट करना नहीं आता है या आप स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं, स्टार्ट करने में आपको दिक्कत आती है। देखिए, ये जो सेल्फ है ना, इसे आपको प्रेस करके रखना है, इसे दाब कर रखना है, सेल्फ को प्रेस करके रखना है। प्रेस टू स्टॉप लिखा हुआ है ना, आप इसे इस तरह से प्रेस करके और सेल्फ को दबा कर रखिएगा। सेल्फ को प्रेस करके रखना है और आपको इस तरह से प्रेस टू स्टॉप स्विच को प्रेस करके रखिए। कभी प्रेस कीजिए, कभी छोड़िए और सेल्फ को प्रेस करके रखना है, स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट आसान है।